अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम लोग मार्केट गए थे, वहाँ से हम छोटे बेबी के लिए ये टॉयज़ लाए हैं। देखें, ये हमें मार्केट से 550 के मिले थे और ये मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ और ये अच्छी क्वालिटी के लग रहे हैं। अब हम इसको ओपन करते हैं। ये देखें, इसके मैनी टॉयज हैं। ये देखें, क्यूट सा टॉय। ये इसके अंदर बहुत क्यूट से टॉयज हैं। ये भी है। ये देखिए कितना क्यूट है। ये देखिए क्यूट सा कार्टून। देखें, तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तब के लिए अल्लाह हाफिज़।